भूतिया चुड़ैल की कहानी। बहुत समय पहले की बात है। एक गांव था जिसका नाम था शांतिपुर। ये गांव अपने नाम की तरह ही शांत और सुंदर था। लोग यहाँ खुशहाल जीवन जीते थे। परंतु इस गांव के पास ही एक घना जंगल था जिसे लोग भूतिया जंगल के नाम से जानते थे। कहते हैं कि इस जंगल में एक चुड़ैल का साया है। उसकी कहानी गांव के बच्चों से लेकर बूढ़ों तक सभी जानते थे। लोग बताते हैं कि बहुत साल पहले इस जंगल में एक औरत रहती थी जिसका नाम था रूबी। वह अपनी सुंदरता और अपने अद्भुत गुणों के लिए जानी जाती थी, लेकिन उसकी खूबसूरती ही उसकी सबसे बड़ी दुश्मन बन गई। एक दिन गांव के कुछ लोग रूबी पर झूठा आरोप लगाकर उसे चुड़ैल घोषित कर देते हैं। उन्होंने उसे जंगल में छोड़ दिया ताकि वह वहीं मर जाए। लेकिन रूबी ने हार नहीं मानी। उसने बदला लेने की कसम खाई। कहते हैं कि उसकी आत्मा आज भी उस जंगल में भटकती है, अपने साथ हुए अन्याय का बदला लेने के लिए। गांव में एक कहावत थी, जो भी उस जंगल में गया वह कभी वापस नहीं आया। लोग डर के मारे कभी रात में उस जंगल की ओर नहीं जाते थे। लेकिन एक रात गांव के 3 नौजवान दोस्तों ने हिम्मत दिखाने का फैसला किया। उन्होंने सोचा कि ये सिर्फ एक कहानी है और उसमें कोई सच्चाई नहीं है। वे तीनों दोस्त राहुल, समीर और रोहित रात के समय जंगल की ओर चल पड़े। जंगल में घुसते ही उन्हें अजीब अजीब आवाजें सुनाई देने लगीं। उन्होंने इसे अपनी कल्पना मानकर अनसुना कर दिया। लेकिन जैसे जैसे वे जंगल के अंदर जाते गए, आवाजें तेज होती गईं और माहौल और भी भयानक हो गया। अचानक उनके सामने एक परछाई दिखाई दी। वह परछाई धीरे धीरे उनके करीब आने लगी। तीनों दोस्त डर के मारे कांपने लगे। वह परछाई और कोई नहीं बल्कि रूबी की आत्मा थी। उसने उन पर हमला कर दिया। तीनों दोस्त वहां से भागने की कोशिश करने लगे, लेकिन वह आत्मा उनके पीछे पीछे आने लगी। कहते हैं कि उस रात के बाद उन 3 दोस्तों को कभी किसी ने नहीं देखा। गांव वाले कहते हैं कि उन्होंने चुड़ैल के क्रोध को भड़काया और उसकी सजा पाई। अब भी जब रात होती है और चांद की रोशनी जंगल पर पड़ती है, लोग कहते हैं कि जंगल से भयानक चीखें और रूबी की हंसी सुनाई देती है। तो दोस्तों, ये थी शांतिपुर गांव की भूतिया चुड़ैल की कहानी। याद रखिए, कभी कभी कहानियों में भी सच्चाई छिपी होती है। ऐसी कहानियाँ देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।